प्रिय छात्रों, सुप्रभातम। वसंत कक्षा 6 के विद्यार्थियों के लिए भाग 2 वह चिड़िया जो, इसका हम दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। पहला हमने पढ़ लिया है, मुझे अन्न से प्यार बहुत प्यार है, यहाँ तक। दोबारा देख लेंगे। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे झुंडी के दाने रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। इसका मैं एक बार फिर से अर्थ बता देता हूँ। नीले पंखों वाली चिड़िया कहती है कि वह दूध से युक्त अर्थात अधपके झुंडी यानी कि ज्वार बाजरे के दाने स्वाद लेकर खाती है। वह संतोषी है, थोड़े से दाने से ही उसके लिए पर्याप्त हैं। उसके लिए थोड़े दाने ही पर्याप्त हैं। उस चिड़िया के पंख नीले रंग के हैं। उसे अन्न से बहुत ज़्यादा प्रेम है। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। इन पंक्तियों में वह अन्न से प्रेम और आदर करने की सीख दे रही है। अब आगे की पंक्तियों पर ध्यान देंगे। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे विजन से प्यार बहुत प्यार है। मुझे विजन से बहुत प्यार है। देखेंगे, नीले पंखों वाली चिड़िया कह रही है कि तेज और मधुर स्वर में गाने वाली चिड़िया मैं ही हूँ। मैं सभी की चिरपरिचित अर्थात जानी पहचानी हूँ। मेरे सभी गीत बूढ़े बन बाबा को समर्पित हैं, अर्थात बन के लिए मेरे जो गीत हैं वो समर्पित हैं। मैं एकांत से बहुत प्यार करती हूँ, ऐसा कवि कह रहा है चिड़ियों के लिए। मानव स्वभाव रूपी वह चिड़िया प्रकृति से प्रेम करने तथा एकांत में भी प्रसन्न रहने का संदेश देती है। तो यहाँ पर कुछ शब्दों के अर्थ समझ लेंगे आप। देखिए, कंठ शब्द का अर्थ है गला। ठीक है प्यारे बच्चों। उसके बाद वन का अर्थ है जंगल। रस उड़ेल कर बहुत ही मीठे स्वर में, बहुत ही मीठे स्वर में रस ही इसका अर्थ है बहुत ही मीठे स्वर में। रस उड़ेल कर लिख देता हूँ, बहुत ही मीठे स्वर में। मीठे स्वर में। मुँह बोली इसका अर्थ है चिरपरिचित। चिरपरिचित दूसरा अर्थ भी हो जाएगा जानी पहचानी।
पहचानी, जानी पहचानी, चिर परिचित, जानी पहचानी। विजन एकांत। ठीक है, तो प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।